अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। मैं बना रही हूँ आज बर्गर्स, देसी स्टाइल बर्गर्स हैं। चिकन जो आपने देखा है अभी श्रेड किया हुआ, ये मैंने कल बनाया था चिकन टिक्का, तो बच गया था। आज मैंने उस चिकन को श्रेड कर लिया है क्योंकि उससे मैं बनाने लगी हूँ आज बर्गर्स। मज़ेदार देसी स्टाइल बर्गर्स हैं। तो यहाँ पे मैं देगची में भर रही हूँ पानी। मैं बना रही हूँ पास्ता, बोट आइस पास्ता। चूल्हे को मैंने कर दिया है ऑन हाई पर, और अब मैं इसमें थोड़ा सा डालूँगी कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल डालने से ये होता है कि जब पास्ता बॉईल होगा और मैं इसको ड्रेन करूँगी तो आपस में जुड़ेगा नहीं, चिपकेगा नहीं, तो खिला खिला रहेगा पास्ता। पानी में सिर्फ कुकिंग ऑयल डाला है मैंने, और अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। 1 टेबल स्पून नमक है और तकरीबन 1 टेबल स्पून जितना ही कुकिंग ऑयल मैंने डाला है इसमें। तो बस अभी जितनी देर में जो है पानी बॉईल होता है उतनी देर में मैं काट लेती हूँ वेजिस बर्गर्स के लिए। टमाटोस को मैंने स्लाइस कर लिया है। अब मैं स्लाइस कर रही हूँ अनियंस को। वेजिस आप अपनी मर्ज़ी से जो आपको पसंद हो वो इसमें डाल सकते हैं। जैसे कुछ लोग लेटस डालते हैं, स्पिनच डालते हैं। मैं भी समटाइम डिफरेंट लाइक वेजीज ऐड करती हूँ, पर आज मैं टमाटोज़ एंड अनियंस ही डालूँगी क्योंकि मैंने आपको बताया है ये देसी स्टाइल बर्गर है। पाकिस्तान में तो शामी कबाब और लाइक अंडा बर्गर और इस तरह से बनते हैं, तो ये उसी तरह से है, पर इसमें शामी कबाब की जगह मैंने चिकन टिक्का जो कल रोस्ट किया था उसको मैंने श्रेड कर लिया है। तो बस उसकी जगह पर मैं शामी कबाब, मतलब शामी कबाब की जगह पे मैं श्रेडेड चिकन इसमें डालूँगी। तो बस अभी मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ ब्रेड के ऊपर, आई मीन मेयोनीज़। इसको अच्छी तरह से फैला लेते हैं, और इसके बाद अब इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ चिकन को। जितना आपको पसंद हो, जितना ज़्यादा जितना कम, बस इन तीनों स्लाइसिस पे अपनी मर्ज़ी से मैं लगा रही हूँ। तो बस हमने इसको फिल कर लेना, भर लेना अच्छी तरह से। और शुक्र है मेरी तबीयत ठीक हो गई है। जैसे कि लास्ट व्लॉग में मैंने आपको बताया था कि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, बहुत ज़्यादा मुझे फ्लू हो गया था, पर अब शुक्र है काफ़ी हद तक बेहतर हो चुकी है। मौसम भी ऐसा चल रहा है ना, हर कोई मतलब सर्दियों में तो नज़ला ज़ुकाम तो बस आप समझ लेना साथ साथ ही चलता है। चिकन मैंने लगा लिया है, तो अब इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ अनियंस। और अब बारी आती है टमेटोज़ की। उप्स टमाटो स्लिप हो गया मेरा, कोई बात नहीं, हम और टमाटर लगा लेते हैं इस पर। बस अब केचप मैं डाल रही हूँ, और ये हमारे बर्गर्स ऑलमोस्ट रेडी हो गए हैं। मुझे याद आया है फ्रिज में रखी है मेरी ग्रीन चटनी, तो मैं बस वही निकालने के लिए गई हूँ, क्योंकि ये देसी कबाब है तो इसमें जब तक देसी टच नहीं आएगा तो देसी कैसे बनेंगे। तो देसी टच आएगा हमारी देसी धनिया की चटनी के साथ, हरी मिर्च और धनिया की चटनी के साथ। तो बस अब ये मैंने ऊपर डाली है। इसको अब मैं कवर कर रही हूँ ब्रेड के साथ। तो जी मज़ेदार से बर्गर्स रेडी हो गए हैं। लेफ़्ट ओवर चिकन टिक्का था तो कोई इतने शौक़ से नहीं खाता, लेकिन अब जो मैंने ये बर्गर्स बनाए हैं ये सब ने बहुत मज़े लेकर खाए हैं, बने भी बहुत अच्छे हैं और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आए थे। आप देख रहे होंगे, देख कर भी मुंह में पानी आ रहा होगा आप लोगों के।
तो जी ये बहुत ही मज़े के बने थे, आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। कभी घर में चिकन बच जाता है तो उसको ज़ाया करने के बजाय, क्योंकि खाने को ज़ाया नहीं करना चाहिए, गुनाह होता है, तो इसलिए बेहतर है कि हम उसको दूसरे दिन किसी और नई शक्ल में बच्चों को दें तो वो भी खुश होकर खा लेते हैं। पानी यहाँ पे बॉईल हो गया तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ पास्ता। थोड़ा सा इसको चला देंगे ताकि जुड़े नहीं आपस में। पास्ता मेरा बॉईल हो गया था, 10 मिनट्स तक मैंने उसको बॉईल किया था, नरम हो गया तो मैंने ड्रेन कर लिया है। अब मैं उसी पतीली में जो है कुकिंग ऑयल डाल रही हूँ। मेरे पास मिक्स्ड ग्रीन्स पड़ी थी यहाँ पे फ्रिज में, तो थोड़ी सी बची रखी थी, तो मैं वही चॉप कर रही हूँ साथ में। ये अनियंस और टमेटोज़ जो बच गए थे बर्गर्स बनाने में, बस उन्हीं को ही मैंने इसमें डाल दिया है, एक्स्ट्रा मैंने कुछ नहीं काटा। इसको मैं ज़्यादा ब्राउन नहीं कर रही, बस इतना पकाऊंगी कि थोड़ा सा नरम हो जाए। और साथ साथ में मैं जो है वो अपनी ग्रीन वेजीज जो हैं, ग्रीन लीव्स, उनको भी काट रही हूँ। वो मिक्स ग्रीन्स हैं, यहाँ पे तो ऐसे ही बुलाते हैं मिक्स ग्रीन्स, जिसमें केल होता है, स्पिनच होती है, चार्ड होती है, और आई मीन डिफरेंट तरह की वेजीज होती हैं लाइक ग्रीन लीव्स, तो उनको मिक्स ग्रीन्स बोलते हैं। तो बस वो थोड़ी सी रखी थी तो मैंने वो भी चॉप करके इसमें डाल दी हैं। बस थोड़ा सा मैं इसको पकाऊंगी, इतना ज़्यादा नहीं पकाना। गार्लिक पाउडर मैं ऐड कर रही हूँ, फ्रेश गार्लिक आज मैंने यूज़ नहीं किया, तो आप पे डिपेंड करता है, अगर आप चाहें तो फ्रेश गार्लिक भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें अभी डाला है गार्लिक पाउडर। ये देखिए अच्छी तरह से ये सॉफ्ट हो गई हैं सब्जियां, तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। वो एक चीज़ मुझे भूल गई, मैंने इसमें डालना था, हाँ जी, ये क्रश रेड पेपर। पहले मैंने थोड़ी सी डाली, फिर मुझे लगा नहीं ये बहुत थोड़ी है, थोड़ी सी और डालनी चाहिए, फिर थोड़ी सी और, फिर मैंने काफ़ी सारी डाल दी क्योंकि स्पाइसी अच्छा लगता है। मैं बना रही हूँ वाइट सॉस पास्ता, तो इसलिए फीका फीका सा अच्छा नहीं लगता, तो मैंने अच्छी खासी जो है ना क्रश पेपर डाल दी। वो इतनी तीखी भी नहीं होती हैं, तो यहाँ पर तो मोस्टली इसको पिज़्ज़ा पेपर भी कहते हैं, जो पिज़्ज़ा पे डालते हैं, तो इतना ज़्यादा तीखी नहीं होती हैं। तो अभी मैंने पास्ता भी डाल दिया है, तो अभी मैं डाल रही हूँ रोस्टेड गार्लिक पार्मेजान वाइट चीज़, लाइक वाइट सॉस। यूजुअली ज़्यादातर लोग जो हैं वो टोमेटो सॉस के साथ बनाते हैं, पर ये वाइट सॉस के साथ बहुत मज़े का बनता है, आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। अब देख रहे होंगे मज़ेदार क्रीमी क्रीमी सा ये जो पास्ता आपको लग रहा है, बहुत ही मज़े का था, बहुत यम्मी था, और बहुत ही आसानी से बनने वाला है, इसमें कोई मेहनत कुछ नहीं। आपने देखा है मैंने जल्दी जल्दी से इसमें सारा कुछ ऐड किया है और बस सॉस डाल के मिक्स कर दिया है। हाँ जी, जो चिकन बचा था बर्गर्स के बनाने के बाद, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया। थोड़ी सी मैंने वाइट सॉस बचा के रखी है, तो मुझे लगता है चिकन डालने के बाद अब मैं वो भी इसमें डाल दूँ। ये देखिए मज़ेदार पास्ता जी। तो अभी मैं डाल रही हूँ वाइट सॉस जो मैंने बचा के रखी थी, बस अब इसको मिक्स कर दिया है। सॉस को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है, तो इसको 10 मिनट के लिए मैंने बहुत ही स्लो आंच पे ढक्कन लगा के रख दिया था, तो बहुत ही मज़ेदार पास्ता बना था। अब मैं बना रही हूँ चाय, क्योंकि शाम के टाइम मैं चाय पीती हूँ,
दिन में 2 बार चाय पीती हूँ असल में। सुबह में भी पीती हूँ, एक बार नाश्ते में, तो पता सभी पीते हैं, हर कोई पीता है, तो नाश्ते में भी पीती हूँ और शाम में भी। पहले मैं चाय बिल्कुल नहीं पीती थी, बिल्कुल भी नहीं पीती थी, पर पता नहीं किस तरह से मेरे हस्बैंड चाय पीते थे, बस उनके लिए बनाती थी, बस उनको देते हुए कभी बच जाती थी थोड़ी सी, आधा कप 2 घूंट पीते पीते, तो बस आदत बन गई। अब दिन में 2 बार तो चाय पी जाती है। तो और अभी क्योंकि अब्बू भी आए हुए हैं आजकल, तो उनके लिए भी बनाती हूँ, तो बस। और ठंड भी है, तो सर्दियों में तो 2 बार चाय बनती है पीनी। बाहर आजकल इतना मैं नहीं जा रही, क्योंकि आप लोगों को पता है, जैसे मैंने बताया था कि मैं थोड़ी सी सिक थी, तो बाहर के व्लॉग्स तो मैं आपको नहीं बताऊंगी और नहीं बना रही हूँ, ना ही मैं आपको दिखा रही हूँ कि बाहर मैं जा रही हूँ, क्योंकि मैं जा ही नहीं रही, तो मैं कैसे वीडियोस बनाऊँ। और घर में सफाई वगैरह करते हुए मुझे कुछ अजीब सा लगता है बनाते हुए वीडियो। तो ये देखिए पास्ता रेडी हो गया है, मज़ेदार यमी क्रीमी पास्ता। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप लोग देखिएगा, आपकी मार्केट में अगर वाइट सॉस अवेलेबल है तो आप लोग ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़े का पास्ता बना था। चाय भी मेरी ऑलमोस्ट रेडी हो गई है, बॉयल आ गया चाय में। आप लोग मुझे बताइएगा कि आप लोगों को मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं। अगर आप लोगों को पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और एक चैनल है हिना स्टाइल एट द पीक, तो आप प्लीज़ उसको भी विज़िट कीजिए, देखिए आपको वीडियोस अच्छी लगेंगी। तो यहाँ पर मेरी बेटी खा रही है पास्ता और वो बता रही हैं साथ के बहुत यमी बना है, मज़े का बना है। तो ये मेरे अब्बू बैठे हैं, न्यूज़ देख रहे हैं। बस ठंड है तो आजकल अंदर ही टाइम गुजरता है। ओके, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।